हेलो गाइस, तो हमारे पास से एक्टिवा 6G गाड़ी आया था। गाड़ी एक्चुअली इसके लिए आया था कि जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने इसका जो इंजन ओपन किया है, इसके इंजन से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो हम लोग ने जैसे कि इसको देख सकते हैं पूरा ओपन किया इंजन को, और ज़्यादा कुछ खोला नहीं, बट ऊपर ऊपर से खोला और चेक किया। तो हम लोग को प्रॉब्लम जैसे कि देख सकते कहाँ मिला, इसके मैग्नेट के अंदर है ना, ये बूश लूज हो गया था। ये देख सकते इसके अंदर थोड़ा आवाज़ आ रहा है, देखो। तो ये इंजन बहुत आवाज़ कर रहा था इसके वजह से। तो हम लोग अभी इसको वेल्डिंग वाले के पास जाके थोड़ा बुश मराएंगे इसका, तो इसका काम हो जाएगा और इंजन का साउंड भी चला जाएगा। और ये हम लोग एकदम सस्ते में काम करके देने वाले कस्टमर को। और कस्टमर ने एक्चुअली एक जगह काम किया था इसका, बट हुआ नहीं सक्सेस, उसको आवाज़ ही मिला नहीं था। तो हम लोग अभी इसको परफेक्ट करके देने वाले हैं और एक वीडियो डालने वाले इसका काम होने के बाद। तो जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने इसको अंदर से वेल्डिंग किया। अभी हम लोग इसको फिटिंग करेंगे और दिखाएंगे आपको इसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं।